ओम श्रीराम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं रामनाम वरानने। ओम आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसंपदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्। Namaskar. Namaskar. Today we read chapter 82, which has 32 verses. Sage Vashishta urges Bharata to accept the kingdom bequeathed to him by his father and elder brother. Bharata, however, scornfully declines the offer and takes a solemn pledge to depart for the forest and try his level best to bring his elder brother back to Ayodhya. At his insistence, Sumantra gets a chariot ready to take him to the forest and brings the chariot to his presence. आज हम द्विशीतितम सर्ग का पठन पाठन और श्रवण करेंगे। इसमें 32 श्लोक है। वशिष्ठ जी का भरत को राज्य पर अभिषिक्त होने के लिए आदेश देना तथा भरत का उसे अनुचित बताकर अस्वीकार करना और श्री राम को लौटा लाने के लिए वन में चलने की तैयारी के निमित्त सबको आदेश देना। तमार्य गण संपूर्णां भरतः प्रग्रहां सभां ददर्श बुद्धि संपन्नः पूर्णचंद्रां निशामिव। बुद्धिमान भरत ने उत्तम ग्रह नक्षत्र से सुशोभित और पूर्ण चंद्रमंडल से प्रकाशित रात्रि की भांति उस सभा को देखा। वह श्रेष्ठ पुरुषों की मंडली से भरी पूरी तथा वशिष्ठ जी आदि श्रेष्ठ मुनियों की उपस्थिति से शोभायमान थी। Bharata, who was rich in intelligence, beheld the aforesaid assembly, full of hosts of worthy men and attended by great souls like Vashishta, and as such resembling a night illuminated by a full moon and adorned with other major planets. आसनानि यथा न्यायम् आर्याणां विशतां तथा वस्त्रांगराग प्रभया द्योतिता सा सबोत्तमा। उस समय यथा योग्य आसनों पर बैठे हुए आर्य पुरुष के वस्त्रों तथा अंग रागों की प्रभा से वह उत्तम सभा अधिक दीप्तिमती हो उठी थी। That eminent gathering was lit up with the splendor of the raiment worn and the pigment painted on the person of worthies occupying their seats according to their deserts on that occasion. सा विद्वत् जन संपूर्णा सभा सुरुचिरा तथा अदृश्यत गणापाये पूर्णचंद्रेव शर्वरी। जैसे वर्ष काल व्यतीत होने पर शरद ऋतु की पूर्णिमा को पूर्ण चंद्र मंडल से अलंकृत रजनी बड़ी मनोहर दिखाई देती है, उसी प्रकार विद्वानों के समुदाय से भरी हुई वह सभा बड़ी सुंदर दिखाई देती थी। That most brilliant conclave looked as charming as a night illuminated by a full moon during the autumn marked by the absence of clouds. राज्ञस्तु प्रकृतिः सर्वाः स संप्रेक्ष्य स धर्मवित् इदं प्रोहितो वाक्यं भरतं मृदु चाब्रवीत्। उस समय धर्म के ज्ञाता पुरोहित वशिष्ठ जी ने राजा की संपूर्ण प्रकृतियों को उपस्थित देख भरत से यह मधुर वचन कहा। Looking intently and reading the mind of all the king's ministers and the people present there, the said Vashishta, the family priest of the rulers of Ayodhya, for his part, who knew what was right, spoke as follows and gently to Bharata. तात राजा दशरथः स्वर्गतो धर्ममाचरन् धनधान्यवर्ती स्फीतां प्रदाय पृथिवीं तव। तात राजा दशरथ ये धन धान्य से परिपूर्ण समृद्धिशाली पृथ्वी तुम्हें देकर स्वयं धर्म का आचरण करते हुए स्वर्गवासी हुए हैं। King Dasharatha, my child, has ascended to heaven, practicing virtue in the form of redeeming his plighted word and bequeathing the sovereignty of the prosperous earth full of gold and food grains to you. रामस्तथा सत्यवृत्तिः सतां धर्मम् अनुस्मरन् न जहात् पितुरादेशं शशि ज्योत्स्नाम् इवोदितः। सत्यपूर्ण बर्ताव करने वाले श्री रामचंद्र जी ने सत्य पुरुषों के धर्म का विचार करके
पिता की आज्ञा का उसी प्रकार उल्लंघन नहीं किया जैसे उदित चंद्रमा अपनी चांदनी को नहीं छोड़ता है। Bearing in mind the duty of virtuous souls, obeying the command of their parents, Sri Rama, who is truthful of conduct like his father, did not disregard the command of his father any more than the risen moon quits the moonlight. पित्रा भ्रात्रा च ते दत्तं राज्यं निहतकण्टकं तत् भुङ्क्ष्व मुदितमात्यः क्षिप्रमेवाभिषेचय। Sovereignty with all its thorns completely removed has been conferred on you by your father and elder brother. Assisted by ministers who are all pleased with you, enjoy it and quickly get yourself consecrated for the coronation. उदीच्याश्च प्रतीच्याश्च दक्षिणात्याश्च केवलाः कोट्यापरान्ताः सामुद्रा रत्नानि उपहरन्तु ते। Let the rulers of the north and the west, as well as of the south and the east, and the kings of the western borders near the Sahaya mountains, who are without a throne and therefore not enjoying sovereign rights, as well as the seafaring traders, bring countless jewels as offerings to you. इस प्रकार पिता और ज्येष्ठ भ्राता दोनों ने ही तुम्हें ये अकंटक राज्य प्रदान किया है, अतः तुम मंत्रियों को प्रसन्न रखते हुए इसका पालन करो और शीघ्र ही अपना अभिषेक करा लो, जिससे उत्तर पश्चिम दक्षिण पूर्व और अपराध देश के निवासी राजा तथा समुद्र में जहाजों द्वारा व्यापार करने वाले व्यवसायी तुम्हें असंख्य रत्न प्रदान करें। तच्छ्रुत्वा भरतो वाक्यं शोकेन अभिपरिप्लुतः जगाम मनसा रामं धर्मज्ञो धर्मकांक्षया। ये बात सुनकर धर्मज्ञ भरत शोक में डूब गए और धर्म पालन की इच्छा से उन्होंने मन ही मन श्री राम की शरण ली। Overwhelmed with grief to hear the aforesaid advice of his family priest, Bharata, who knew the right course, which is to restore the kingdom to his elder brother, mentally betook himself to Sri Rama with the intent to get inspiration from him to do the right thing in the shape of waiting as a servant on his elder brother rather than superseding his claim to the throne. स बाष्पकलया वाचा कलहंसस्वरो युवा विललाप सभामध्ये जगर्हे च पुरोहितम्। नवयुवक भरत उस भरी सभा में आंसू बहाते हुए गदवानी द्वारा कलहंस के समान मधुर स्वर से विलाप करने और पुरोहित जी से उपलाप देने लगे। In a voice choked with tears, the prince, who was in the prime of his youth and therefore incapable of renunciation, lamented as follows in the open assembly in tones resembling the crackling of a swan, and reproached his family priests for his unjust advice and offering the kingship to a cruel and unrighteous fellow like himself. चरित ब्रह्मचर्यस्य विद्यास्नातस्य धीमतः धर्मे प्रयतमानस्य को राज्यं मद्विदो हरेत्। गुरुदेव, जिन्होंने ब्रह्मचर्य का पालन किया, जो संपूर्ण विद्याओं में निष्णात हुए तथा जो सदा ही धर्म के लिए प्रयत्नशील रहते हैं, उन बुद्धिमान श्री रामचंद्र जी के राज्य का मेरे जैसा कौन मनुष्य अपहरण कर सकता है? What sensible and knowing man like me can usurp the kingdom of a sagacious prince like Sri Rama, who has duly studied the Vedas with a vow of celibacy in the house of a teacher and gone through the ceremony of lustration after completing his studies, and is applying himself to the practice of virtue in the shape of redeeming the plighted word of his father? कथं दशरथात् जातो भवेत् राज्या अपहारकः राज्यं चाहं च रामस्य धर्मं वक्तुमिहार्हसि। महाराज दशरथ का कोई भी पुत्र बड़े भाई के राज्य का अपहरण कैसे कर सकता है? यह राज्य और मैं दोनों ही श्री राम के हैं। ये समझकर आपको इस सभा में धर्म संगत बात कहनी चाहिए, अन्यायुक्त नहीं।
How can I, sprung from the lions of Dashratha, who renounced his very life on being told that Sri Rama had not returned to Ayodhya and had left for the forest, become an usurper of the throne of my elder brother, when not only the throne, but I too belong to Sri Rama? Therefore, in this conclave, you ought to speak what is right. ज्येष्ठः श्रेष्ठश्च धर्मात्मा दिलीप नहुषोपमः लुब्धमर्हति काकुस्थो राज्यं दशरथो यथा। धर्मात्मा श्री राम मुझसे अवस्था में बड़े और गुणों में भी श्रेष्ठ है। वे दिलीप और नहुष के समान तेजस्वी हैं। अतः महाराज दशरथ की भांति वे ही इस राज्य को पाने के अधिकारी हैं। Sri Rama, a scion of the Kukusta, who is not only the eldest of us all, but the worthiest too, whose mind is intent on piety and who vies in eminence with Dilipa and Nahusha, two most ancient and illustrious representatives of the solar and the lunar dynasties, respectively, deserves to inherit the kingdom, as did Dashratha in the past. अनार्य जुष्टम अस्वर्ग्यम कुर्याम पापमहम यदि इक्ष्वाकूनामहम लोके भवेयम कुलपांसनः। पाप का आचरण तो नीच पुरुष करते हैं, वह मनुष्य के निश्चय ही नरक में डालने वाला है। यदि श्री रामचंद्र जी का राज्य लेकर मैं भी पाप चरण करूं तो संसार में ईश्वक कुल का कलंक सब समझा जाऊंगा। If I perpetrate the sin of superseding the claims of my elder brother, which is resorted to only by unworthy men and does not lead to heaven, I shall bring disgrace to the line of the Ikshavaku in the world. यद्धि मात्रा कृतं पापं न अहं तदपि रोचये इहस्थो वनदुर्गस्थं नमस्यामि कृतांजलिः। मेरी माता ने जो पाप किया है उसे मैं कभी पसंद नहीं करता, इसलिए यहाँ रहकर भी मैं दुर्गम वन में निवास करने वाले श्री रामचंद्र जी को हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। I do not even approve of, much less be a party to, the sinful act in the shape disinheriting and banishing Sri Rama that has actually been committed by my mother. That is why, even though present here, I salute with folded hands Sri Rama sojourning in the forest region that is difficult to access. रामं एवानुगच्छामि स राजा द्विपदां वरः त्रयाणाम् अपि लोकानां राघवो राज्यमर्हति। मैं श्री राम का ही अनुसरण करूंगा। मनुष्य में श्रेष्ठ रघुनाथ जी ही इस राज्य के राजा है, वे तीनों ही लोकों के राजा होने योग्य है। I shall therefore follow Sri Rama alone. Being the foremost of men, he alone is the ruler of this kingdom. Nay, Sri Rama, a scion of the Raghu, deserves the sovereignty even of all the three worlds, which is the earth, heaven, and the intermediate region. तद्वाक्यं धर्म संयुक्तं श्रुत्वा सर्वे सभासदः हर्षान् मुमुचुः अश्रुनि रामे निहित चेतसः। भरत का वह धर्म युक्त वचन सुनकर सभी सभासद श्री राम में चित्त लगाकर हर्ष के आंसू बहाने लगे। Hearing the aforesaid reply, which was in full accord with righteousness, all those who sat in assembly shed tears through joy, their mind being absorbed in Sri Rama. यदि त्वार्यं न शक्ष्यामि विनिवर्तयितुं वनात् वने तत्रैव वत्स्यामि यथार्थो लक्ष्मणस्तथा। भरत ने फिर कहा, यदि मैं आर्य श्री राम को वन से ना लौटा सकूंगा तो स्वयं भी नरश्रेष्ठ लक्ष्मण की भांति वहीं निवास करूंगा। If, however, Bharata continued, I do not succeed in bringing my elder brother back from the forest, I shall continue in that forest itself in the same way as the noble Lakshmana is doing. सर्वोपायं तु वर्तिष्ये विनिवर्तयितुं बलात् सम क्षमार्यम् आद्यमिश्राणां साधूनां गुणवर्तिनां। मैं आप सभी सद्गुण युक्त बर्ताव करने वाले पूजनीय श्रेष्ठ सभासदों के समक्ष श्री रामचंद्र जी को बलपूर्वक लौटा लाने के लिए सारे उपाय से चेष्टा करूंगा। In the presence of the honorable members of this assembly,
who are all impartial and practice good virtues. I, for my part, shall try every means to bring him back forcibly. विष्टिकर्मान्तिकाः सर्वे मार्गशोधकदक्षकाः प्रस्थापिता मया पूर्वं यात्रा च मम रोचते। मैंने मार्ग शोधन में कुशल सभी अवैतनिक तथा वेतनभोगी कार्यकर्ताओं को पहले ही यहाँ से भेज दिया है, अतः मुझे श्री रामचंद्र जी के पास चलना ही अच्छा जान पड़ता है। All expert road workers working on or without wages have already been dispatched by me. Hence, journeying to the forest alone finds favor with me. एवम् उक्त्वा तु धर्मात्मा भरतो भ्रातृवत्सलः समीपस्थम् उवाचेदं सुमन्त्रं मन्त्रकोविदम्। सभासदों से ऐसा कहकर भातृवत्सल धर्मात्मा भरत पास बैठे हुए मंत्रवेता सुमंत्र से इस प्रकार बोले। Having spoken thus, the pious-minded Bharata, for his part, who was so fond of his elder brother, spoke as follows to Sumantra, who sat near him and was accomplished in giving counsel. तूर्णमुत्थाय गच्छत्वं सुमन्त्र मम शासनात् यात्राम् आज्ञापय क्षिप्रं बलं चैव समानय। सुमंत्र जी, आप जल्दी उठकर जाइए और मेरी आज्ञा से सबको वन में चलने का आदेश सूचित कर दीजिए और सेना को भी शीघ्र ही बुला भेजिए। Getting up at once, O Sumantra, depart you under my command and issue orders to all to proceed on a journey to the place where Sri Rama may be, and quickly send out the army too. एवम् उक्तः सुमन्त्रस्तु भरतेन महात्मना प्रहृष्टः सोदिशत् सर्वं यथा संदिष्टम् इष्टवत्। महात्मा भरत के ऐसा कहने पर सुमंत्र ने बड़े हर्ष के साथ सबको उनके कथा अनुसार वह प्रिय संदेश सुना दिया। Sumantra, for his part, felt highly rejoiced when commanded in foregoing words by the high-souled Bharata. He communicated to all everything as instructed by Bharata as something very welcome. ताः प्रहृष्टाः प्रकृतयो बलात्यक्षा बलस्य च श्रुत्वा यात्रां समाज्ञप्तां राघवस्य निवर्तने। श्री रामचंद्र जी को लौटा लाने के लिए भरत जाएंगे और उनके साथ जाने के लिए सेना को भी आदेश प्राप्त हुआ है। ये समाचार सुनकर वह सभी प्रजानन तथा सेनापतिगण बहुत प्रसन्न हुए। The citizens present in the assembly as well as the generals were immensely delighted to hear of the departure to the forest of the army duly ordered by Bharata with the object of bringing Sri Rama back to Ayodhya. ततो योधांगनाः सर्वा भर्तॄन् सर्वान् गृहे गृहे यात्रा गमनमाज्ञाय त्वरयन्ति स्म हर्षिताः। तदंतर उस यात्रा का समाचार पाकर सैनिकों की सभी स्त्रियां घर घर में हर्ष से खिल उठी और अपने पतियों को जल्दी तैयार होने के लिए प्रेरित करने लगी। Delighted to know of the expedition of the army on a pilgrimage to the forest to bring back Sri Rama, all the wives of soldiers thereupon urged in their eagerness to see Sri Rama and others back in Ayodhya, all the husbands in their own homes to make haste and to depart. ते हयैः घोरतैः शीघ्रं चन्दनैश्च मनोजवैः सह योषितबलाध्यक्षा बलं सर्वम् अचोदयन्। सेनापतियों ने घोड़े बैलगाड़ियों तथा मन के समान वेगशाली रथों सहित संपूर्ण सेना को स्त्रियों सहित यात्रा के लिए शीघ्र तैयार होने की आज्ञा दी। The aforesaid generals urged the entire army to march quickly with the womenfolk on horseback, in bullock carts as well as in chariots, quick as thought. सज्जं तु तद्बलं दृष्ट्वा भरतो गुरुसन्निधौ रथं मे त्वरयस्त्वेति सुमन्त्रं पार्श्वतो ब्रवीत्। सेना को कूच के लिए उद्यत देख भरत ने गुरु के समीप ही बगल में खड़े हुए सुमंत्र से कहा, आप मेरे रथ को शीघ्र तैयार करके लाइए।
Seeing that army ready to depart, Bharata for his part said to Sumantra, standing by his side in the presence of his preceptor sage Vashishta, "Get my chariot ready too." भरतस्य तु तस्याज्ञां परिगृह्य प्रहर्षितः रथं गृहीत्वोपययौ युक्तं परमवाजिभिः। भरत की उस आज्ञा को शिरोधार्य करके सुमंत्र बड़े हर्ष के साथ गए और उत्तम घोड़े से जुता हुआ रथ लेकर लौट आए। Bowing to the command of the celebrated Bharata and taking a chariot driven by excellent horses, Sumantra for his part approached him, highly delighted at the prospect of meeting Sri Rama and others, as well as of their returning to Ayodhya. स राघवः सत्यधृतिः प्रतापवान् ब्रुवन् सुयुक्तं दृढसत्यविक्रमः गुरुं महारण्यगतं यशस्विनं प्रसादयिष्यन् भरतो ब्रवीत् तथा। तब सुदृढ़ एवं सत्य प्रक्रम वाले सत्यपरायण प्रतापी भरत विशाल वन में गए हुए अपने बड़े भाई यशस्वी श्री राम को लौटा लाने के निमित्त राजी करने के लिए यात्रा के उद्देश्य से उस समय इस प्रकार बोले। Intending to undertake a journey to persuade his illustrious elder brother Sri Rama, staying in a deery forest, which is the Dandaka, to return to Ayodhya by arguing with him in a well-reasoned way, that glorious son of Raghu, Bharata, of unfailing firmness and unflinching veracity and prowess, spoke on that occasion as follows. तूर्णं त्वम् उत्थाय सुमन्त्र गच्छ बलस्य योगाय बलप्रधानान् आनेतुमिच्छामि हीतं वनस्थं प्रसाद्य रामं जगतो हिताय। सुमंत्र जी, आप शीघ्र उठकर सेनापतियों के पास जाइए और उनसे कहकर सेना को कल कूच करने के लिए तैयार होने का प्रबंध कीजिए, क्योंकि मैं सारे जगत का कल्याण करने के लिए उन बनवासी श्री राम को प्रसन्न करके यहाँ ले आना चाहता हूँ। Getting up promptly, O Sumantra, approach you the generals of the army in order to get them equipped the forces for the journey. For propitiating Sri Rama residing in the forest, I intend to bring him back to Ayodhya for the good of the world. स सूतपुत्रो भरतेन सम्यग्ज्ञापितः सम्परिपूर्णकामः शशास सर्वान् प्रकृतिप्रधानान् बलस्य मुख्यांश्च सुहृज्जनं च। भरत की यह उत्तम आज्ञा पाकर सूत पुत्र सुमंत्र ने अपना मनोरथ सफल हुआ समझा और उन्होंने प्रजा वर्ग के सभी प्रधान व्यक्तियों, सेनापतियों तथा से सुहृदय को भरत का आदेश सुना दिया। Commanded as above by Bharata and accounting thereby his ambition of seeing Sri Rama fully realized, Sumantra duly issued orders according to all the leading citizens and army chiefs, as well as to the friends and relations of Bharata. ततः समुत्थाय कुले कुले ते राजन्य वैश्या वृषलाश्च विप्राः आयुयुधनुष्ट्ररथान् करांश्च नागान् हयांश्चैव कुलप्रसूतान्। तब प्रत्येक घर के लोग ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र उठ उठकर अच्छी जाति के घोड़े, हाथी, ऊंट, गधे तथा रथों को जोतने लगे। Springing on their feet in great eagerness, people from every house, Kshatriyas and Vaishyas, Shudras and Brahmanas, thereupon got ready for the journey, camels and chariots, donkeys and elephants, as well as horses of excellent breed. इत्यार्षे श्रीमद् रामायणे वाल्मीकीये आदिकाव्ये अयोध्याकाण्डे 82तमः सर्गः। इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित अर्ष रामायण आदि काव्य के अयोध्या कांड में 82वां सर्ग पूरा हुआ। Thus ends Canto 82 in the Ayodhya Kandam of the glorious Ramayana of Valmiki, the work of a rishi and the oldest epic.
ॐ श्रीराम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्रनाम तत्तुल्यं राम नाम वरानने। ॐ आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसम्पदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्। धन्यवाद। धन्यवाद।